हेलो बंधुरा, मेरा नाम है समीर और देख रहा है एसर ब्लॉग और एक वीडियो लेके आप लोगों का सामने आया हुआ है। तो आज का वीडियो होने वाला है सैमसंग F22 ऑनलाइन में परचेज करने के बाद आपको पैकेज के अंदर क्या क्या मिलते हैं, क्या क्या रहते हैं, सब कुछ आज दिखाने वाला है। चलो देरी ना करके स्टार्ट करते हैं। अमेजोन से तो उसका रेट मिला था 12,999 रुपीज़। देखते हैं पैकेज के अंदर क्या क्या मिलते हैं, देखते रहिए। स्टार्ट करते हैं। क्या भाई, इतना पैकेज प्यारा सा फ़ोन है मेरा, बहुत अच्छा लग रहा है भाई। अंदर में क्या निकलता है अपने देखते रहिए, आराम से दिखा जाएगा क्या निकलता है इसमें। आराम से देखते रहना पूरा लास्ट क्या है इसके अंदर, क्या दिया हुआ है, क्या मिलते हैं, कुछ मैंने भी नहीं दिखा हुआ है। सैमसंग F22 स्टार्ट। पैकेज बहुत अच्छा है। ओके, आराम से निकल गया भाई। ये देखो क्या है, क्या है दमक का भाई, बहुत अच्छा लग रहा है। पता नहीं क्या है अंदर। ठीक है, पैकेज ओपन कर देता हूँ मुझे आपको दिखाने के लिए। और एक बार, अगर एसर ब्लॉग जिसे मैं भाई सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ ऐसे वाला वीडियो मिलने के लिए सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर लीजिए प्लीज़। ओके ठीक है, ये मेरा काम का नहीं है, साइड में फेंक देता हूँ। अगर कुछ प्रॉब्लम होगा तो उठा के फिर डाल के रिटर्न कर। ओके, पैकेज तो बहुत अच्छा लग रहा है। इसी के अंदर इसमें दिखाई दे रहा है होगा गैलेक्सी F22, इधर लिखा हुआ है गैलेक्सी F22, इस तरफ लिखा हुआ है। बैक साइड में कितना दिखाई देता है आपको, आप लोगों को देख लीजिए फिर से। ओके चलो देखते हैं इसके अंदर क्या क्या देखिए। धमाका होगा भाई इसमें भी। देखता है क्या निकलता है भाई, क्या निकलता है। देख लेते। हाँ बहुत बढ़िया लग रहा है भाई, जैसे देखा है मैंने तो बहुत अच्छा लग रहा है। आप लोग देख सकते हैं ऐसे वाला पैकेज आएगा, फुल पैकिंग। उसके डिस्प्ले के ऊपर एक पेपर लगा हुआ है, बहुत अच्छी तरफ से लगा हुआ है इसमें। ठीक है, देखते हैं इसके अंदर क्या क्या मिलते हैं। इतना प्यारा सा फ़ोन है भाई। उसका बैटरी का जो इमेज मिलते हैं 6000 का मिल जाता है, तो अच्छा है। बैटरी की बढ़िया है। उसका फ़ोन देखते ही निकलता हो। उसी की बाद जो पैकिंग दिया हुआ है बहुत अच्छी तरह से दिया। क्यों भाई, पता नहीं भाई। सैमसंग F22 मैंने भी परचेज किया ऑनलाइन फ्लिपकार्ट सॉरी मैं अमेजोन में। उसको लग रहा है आईफोन दे दिया क्या, पता नहीं क्या भाई। कोई गलती से आईफोन दे दिया क्या मेरे को। हाँ भाई अभी देखता हो, लग रहा है आईफोन तो जैसी है भाई। बहुत कमाल का है यार। उसका जो कैमरा है आप लोग को देख रहा है शायद, देखो जो कैमरा है देखने में करेक्ट आईफोन का जैसे ऐसे ही लग रहा है मेरा हिसाब से। मैं ऑनलाइन अमेजोन से परचेज किया था
सैमसंग F22। तो अभी जब पैकेज ओपन किया आपके सामने, मेरा सोचा था ये कि आईफोन दे दिए क्या मेरे को, जो कैमरा में देख रहे कारण कोई देखने में आईफोन बोलेगा ही कंफर्म, आईफोन पे जैसे ऐसे ही देख रहे हैं। देखो कैमरा कितना अच्छा लगता है, प्यारे सी लगता है, और लोग देख सकते हैं इसमें। देखो कैमरा कैसे लग रहा है, उसी की पर सामने वाला। ओके, फ़ोन तो मेरा बहुत परफेक्ट लगा हुआ है। अगर कितना कम रेंज में और जितना बैटरी बैकअप में मिला है वो भी बहुत अच्छा है। 6000 mAh का बैटरी मिल जाता है, तो अच्छा खासा बैटरी बैकअप देता है। उसी के बाद टूरिस्ट के बारे में बात करता है तो 464 मिलता है। उसी के बाद देखते हैं उसके अंदर ये रखते हैं, इधर ही है, इसमें रख देता हूँ। उसी के बाद देखता हूँ क्या मिलते हैं। उसके बाद एक गाइडलाइन मैनुअल मिलते हैं 12,999 रुपीज़। पूरा क्लियर अच्छा खासा मिलता है बिल। रखते हैं वो बिल, उसी के अंदर देखता हूँ क्या मिलता है। चार्जिंग का केबल भी बहुत बढ़िया है, देखने में बहुत अच्छा है। ओके, रख देता हूँ केबल। उसके चार्जर भी बहुत अच्छा है देखने में। जो चार्जर है उसके ऊपर देखो, आप लोग देख सकते हैं पूरा क्लियरिटी। तो ऊपर में रहता है सैमसंग सबसे। उसी की बाद पर आप लोग का सामने ऑन करके देखते हो कैसे आता है। तो ओके, उसका हम लोग आपको कैमरा भी दिखाई देता है। आपको कैमरा भी कैसे आता है, बैक साइड में देखने में ऐसे ही आता है। 1 2 3 4 कैमरा दिया हुआ है। कैमरा भी क्वालिटी का बहुत बढ़िया है। उसी के बाद ऑन करने के बाद आपको दिखा देता हूँ। अभी ऑन और देख लीजिए भाई, बहुत फास्ट ही है। अगर इतना कम रेंज में 12,999 रुपीज़ में बहुत बेस्ट लग रहा है मेरा हिसाब से। उसके बैटरी के बारे में बात करना है तो मेरा हिसाब से बहुत अच्छा लगा। अच्छा मतलब वही है, उसके बैटरी के बारे में बात करना है तो मेरा हिसाब से बहुत बेस्ट ही है, क्योंकि 12,999 रुपीज़ में बहुत अच्छा खासा फ़ोन ही है। तो अगर 6000 mAh का बैटरी होगा तो उसका बैटरी बैकअप भी बहुत अच्छा ही रहेगा मेरा हिसाब से। उसके बाद कैमरा के बारे में एक बार देख लेता हूँ, अपने देख लीजिए। कैमरा मेरे हिसाब से बहुत बेस्ट लग रहा है। अगर इतना रेंज का फ़ोन में कैमरा बहुत अच्छा लग रहा है मेरा देखने में। ओके, तो बंधुरा आज हेलो फ्रेंड, आज सैमसंग F22 का बारे में स्टार्टिंग से लास्ट तक आप लोगों को सभी दिखा लिया मैंने। और ऐसा वाला वीडियो देखने के लिए मेरा SR ब्लॉग यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। बाय।